Back again with a new video on a video series of CSI and Jira for scientists. So in this time I'm going to talk about moisture and atmospheric stability, and this topic is very important. I got lots of requests regarding the same. And one more thing, there is a website called Earthholic Shivam Rajput. You can check it out, and there we have 3500 questions plus 200 numericals. That is very important for CSI. So let's start the topic. So the first thing about moisture is what? It's nothing but water molecule, right? It is H2O. So let's start with the water molecule. We know in water molecule we have oxygen as well as hydrogen atom, and in a water molecule we have hydrogen bonding. So this hydrogen bonding is having a crystalline structure in a case of solid state of water, that is ice. In liquid state we have hydrogen bonding, but it's not complete hydrogen bonding. Some molecules are connected with the hydrogen bond, but some are not. Okay, and in gaseous state there is no such hydrogen bonding at all. Okay, and it's you can see it's look like this thing, panda, you can say, face of panda. Here we have two ears, and like this is face, or a smiley face, you can simply say. Okay, looks like that, right? So here we have on hydrogen molecules we have partially positive charge, while on oxygen molecule we have two partially negative charge, and because of this partial positive and negative charge, both attract each other. Okay, so in liquid water, hydrogen bonds continuously break apart and then replaced by the new one. So that's the reason why we have partial hydrogen bonding in the liquid case. In solid case we have hydrogen bonds that is completely for sure, it is in between every molecule. Okay, so here we have 100% hydrogen bond. Here we have partial hydrogen bond. In the gaseous state there is no such hydrogen bonding. Okay, and that's it. So, and one more thing, always remember two water molecules connected with hydrogen bond in liquid and solid state. Okay, so why do we care about water? Why the question is why? See, Earth is the only planet right now where we have water in liquid state as well as solid state and gaseous state. Okay, the reason is we are at a perfect distance from the sun, and the zone is called Goldilocks zone. So this zone is having a sufficient amount of light. Okay, it's neither too cold neither too hot. Okay, that's the reason why we have 70% of water. And if you talk about the water, the origin of water is mostly because of volcanogenesis, volcanoes during the early earth, during the proto earth we have lots of volcanoes, and we know lots of water vapor is coming out of this volcano, and after a million of years this water molecules turn into the clouds, and finally we have million of years rainfall. And some water is also having source from comets. Okay, so not only the volcanoes which is formed during the differentiation of planet. So even comets save water ion well. The second most important property of water is specific heat and heat capacity. So basically, aap kah sakte ho ki water is having more stamina than anything else to store heat. Okay, if there is no water on the earth, to kya hoga? Apna jo land hai, jo entire earth hai, its temperature will rise. तुम ऐसा सोचो कि इंस्टीड ऑफ हैविंग 70% ऑफ वाटर वी हैव 70% ऑफ लैंड एंड 30% ऑफ वाटर. इन दैट केस हमारा जो ग्लोबल टेम्परेचर है बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा. देयर विल बी नो पोलर आइस कैप्स, नो हाई एल्टीट्यूड आइस कैप्स एंड नथिंग आइस शीट्स, नो आइस एट ऑल. ओके, इवन एट पोल्स, क्योंकि इतना ज़्यादा टेम्परेचर हो जाएगा. सो इट हैज़ एबिलिटी टू स्टोर मोर हीट. ओके, और सिर्फ हीट ही नहीं, इवन हीट के कॉज करने वाली चीज़ों को भी स्टोर करता है वाटर, लाइक CO2, लाइक अदर ग्रीन हाउस गैसेज. एंड या एंड देन ये कैसे करता है इसको स्टेबलाइज? सपोज इक्वेटोरियल रीजन में वी हैव मोर एनर्जी, राइट? यू नो मोस्ट ऑफ द दिस थिंग, कोई रीजन है ओशन के आसपास जहाँ पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है. ओके, एंड सो देर इज मोर कार्बन डाइऑक्साइड ओवर देयर ऑल्सो. ओके, सो ये क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड देन सिंक करता है ओशन में, एंड फ्रॉम ओशंस ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये रीडिस्ट्रीब्यूट कर जाता है ड्यू टू सरफेस करेंट्स एंड ड्यू टू डेंसिटी ड्रिवन करेंट्स.
और इस तरह जो कार्बन डाइऑक्साइड है, इवन जो हीट है, ये हायर लैटिट्यूड से लोअर लैटिट्यूड की तरफ एंड लोअर लैटिट्यूड से हायर लैटिट्यूड की तरफ ऐसे मूव करता है। जैसे पोल से ठंडी करेंट्स इक्वेटर की तरफ आती हैं और इक्वेटर से गर्म करेंट्स पोल की तरफ जाती हैं। सो इन दिस वे हीट इज सिंपली डिस्ट्रीब्यूटेड ऑल अक्रॉस द ग्लोब। देन वी हैव वाटर वेपर विच इज़ अ पावरफुल ग्रीन हाउस गैस। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि यस, वाटर के बारे में इतना बात कर रहे हैं, इज इट डेंजरस फॉर अस, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है वाटर वेपर इज अ ग्रीन हाउस गैस एंड ग्रीन हाउस इज नॉट गुड फॉर अस, राइट? लाइक CO2, लाइक सल्फर डाइऑक्साइड, लाइक क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, ऑल दीज आर ग्रीन हाउस गैसेज। पर वाटर वेपर भी, तो यस वाटर वेपर है बट गैसेस स्टेट, नॉट लिक्विड स्टेट, ना ही सॉलिड स्टेट। एंड वाटर वेपर गैसेस स्टेट में रहना जरूरी है, अगर इसको हम लोग कंट्रोल करने लगेंगे देन द होल वाटर साइकिल विल ब्रेक, देयर विल बी नो रेनफॉल, नो फॉग फॉर्मेशन, नथिंग, द पूरा इकोलॉजी ही ये चेंज हो जाएगा। सो दिस इज इम्पॉर्टेंट। हम लोग किसी चीज़ पे रोक लगा सकते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड पे लगा सकते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये सारे गैसेस पे रोक लगा सकते हैं। ओके, वाटर वेपर तो नेचुरल है। ओके, नाउ वाटर कैन एग्जिस्ट इन थ्री फेजेस, दैट इज सॉलिड, लिक्विड एंड गैस एट अ सेम टेम्परेचर। तीन फेज में एग्जिस्ट करता है। द एब्जॉर्प्शन एंड रिलीज ऑफ लेटेंट हीट एनर्जी ड्यूरिंग फेज चेंज इज इंपॉर्टेंट फॉर क्लाइमेट सिस्टम। अब देखो, जितने भी क्लाइमेट में चीज़ें हो रही है ना, इट्स ऑल बिकॉज ऑफ लेटेंट हीट। And latent heat is very important. Okay, the amount of heat required to raise the temperature of a water, of 1 kg of water by 1 degree Celsius is called a specific heat. But in the case of latent heat, it is basically a amount of heat required to change the phase of water molecules. मतलब तुम ऐसे सोचो कि you are having some water at 20 degree Celsius, उसको gas पे रखे और 20 degree से उसको 100 degree पे ले गए। Okay, जैसे ही 100 degree पे जाता है एंड उसी समय हम लोग उसमें थर्मामीटर डाल देते हैं। थर्मामीटर क्या करेगा कि इट विल मेजर द हीट, बेसिकली कौन सा हीट, सेंसिबल हीट को मेजर करेगा और बता देगा कि यस द वाटर इज एट 100 डिग्री सेल्सियस। बट 100 डिग्री सेल्सियस इज ऑल्सो अ टेम्परेचर ऑफ इवेपोरेशन, राइट? इट्स अ इवेपोरेशन पॉइंट, बॉइलिंग टेम्परेचर होता है वाटर का। हम जाते हैं 100 डिग्री पर इवेपोरेट होने लगता है पानी, एंड एट अ सेम टाइम ये अगर हम लोग टेम्परेचर देना बंद कर दें तो सारा वेपर कंडेंस भी होना शुरू हो जाएगा, राइट? सो अगर 100 डिग्री पर अगर आप फर्दर हीट दे रहे हो तो उससे थर्मामीटर्स के रीडिंग चेंज नहीं होंगे, वो 100 पर ही रुक जाएगा, अनलेस एंड अनटिल पूरा एनर्जी यूटिलाइज हो जाए टू व्हाट, टू चेंज द फेज, एंड दैट एनर्जी इज लेटेंट हीट। सो यहाँ एनर्जी जो एडिशन आप दे रहे हो वो सारा यूज हो रहा है टू ब्रेक द वाटर मॉलिक्यूल्स फ्रॉम लिक्विड स्टेट, जहाँ पार्शियल हाइड्रोजन बॉन्ड अभी भी है, टू द गैसेस स्टेट जहाँ हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे ही नहीं। सो बेसिकली यू आर गिविंग एनर्जी एंड विच इज टर्निंग इन टू काइनेटिक एनर्जी। ओके, काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल्स का, वाटर मॉलिक्यूल्स का बढ़ा है। सोचो लिक्विड स्टेट में काइनेटिक एनर्जी कम होता है, लेकिन सॉलिड स्टेट में इट इज मच मोर। ओके, सो दैट्स द रीजन वाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव दिस मच अमाउंट ऑफ लेटेंट हीट इन वाटर्स। ओके, और लेटेंट हीट नहीं होता देन इट विल बी वेरी डेंजरस फॉर अस। सोचो कि जितने भी क्लाइमेट सिस्टम में चीज़ें चल रही हैं, चाहे हरिकेन हो, साइक्लोन हो, वट एवर इट इज, डजेंट मैटर, रेनफॉल हो रहा है, फॉग फॉर्मेशन हो रहा है, इट्स ऑल बिकॉज ऑफ दिस थिंग, लेटेंट हीट। ओके, मतलब इट इज, अगर एक क्वेश्चन भी आया हुआ है CSIR में कि विच ऑफ द फ्लोइंग इज हैविंग मैक्सिमम हीट जनरेशन और एनर्जी जनरेशन ऑन द अर्थ, तो उसमें एग्जाम्पल था लेटेंट हीट एंड देन सेंसिबल हीट देन एक्चुअल हीट। तो ऑलवेज रिमेंबर लेटेंट हीट सबसे ज़्यादा होता है, सेंसिबल हीट से भी ज़्यादा होता है। ओके, moving to the next, here we can see that there are three phases of water. So solid to liquid change ko kehte hain, we call it as a melting, and the reverse of it is called freezing. Liquid to gas change ko kehte hain evaporation, and gas to liquid change ko kehte hain condensation. It occurs at 100 degree celsius, it occurs at 0 degree celsius. yani 0 degree celsius par agar temperature ko kam kare to freezing hoga, lekin agar temperature dena band kar de to melt karne lagega. Okay, हियर ऑल्सो 100 डिग्री सेल्सियस पर अगर टेम्परेचर बढ़ते जाए तो इवेपोरेशन होगा, और अगर बढ़ाना रोक दें तो कंडेंसेशन होना शुरू हो जाएगा। सो इज दिस क्लियर और नॉट, ये समझ में आया कि नहीं? एक चीज़ और याद रखो, सॉलिड टू डायरेक्ट गैस चेंज को सब्लिमेशन कहते हैं, एंड द रिवर्स ऑफ इट इज कॉल्ड डिपोजिशन। डिपोजिशन याद रखना, गैस टू सॉलिड चेंज। ओके, नाउ द अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड टू चेंज सॉलिड टू लिक्विड इज लेस, इट्स अराउंड 80 जूल्स। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं लिक्विड टू गैस, here we require more energy, it's around 560 joules. okay, 560 joules ka zarurat padta hai, kyunki
देखो ना, गैस के केस में द मॉलिक्यूल्स आर वेरी वाइड अपार्ट, दे आर हैविंग हाईएस्ट काइनेटिक एनर्जी, राइट? काइनेटिक एनर्जी बहुत है, इन तीनों फेज में सबसे ज्यादा काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है. और काइनेटिक एनर्जी इज व्हाट? सो एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ ऑफ अ बॉडी इज कंसीडर्ड एज इट्स टेम्परेचर, राइट? दैट इज द टेम्परेचर. सो इफ यू इंक्रीज द टेम्परेचर, इट विल सिंपली इंक्रीज द वाइब्रेशन ऑफ इट्स मॉलिक्यूल. दैट मीन्स द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल. ओके, नाउ हियर वी हैव टू डेफिनेशंस, दैट इज सेंसिबल हीट एंड लेटेंट हीट. अब सेंसिबल हीट देख लो, ट्रांसफर ऑफ एनर्जी रिजल्टिंग इन चेंज ऑफ टेम्परेचर. मतलब चेंज ऑफ टेम्परेचर कहने का मतलब जहाँ आप मेजर कर सकते हो टेम्परेचर चेंज को यूजिंग थर्मामीटर. बट लेटेंट हीट इज वॉट? लेटेंट हीट इज बेसिकली एनर्जी रिक्वायर्ड टू चेंज द फेज ऑफ सब्सटेंस. इट्स नॉट रिलेटेड टू चेंज ऑफ टेम्परेचर. आप कितना भी 100 डिग्री पर जाकर लिक्विड में टेम्परेचर ऐड कर दो, थर्मामीटर नहीं हिलेगा. ओके, सिर्फ हाइड्रोजन बॉन्ड्स टूटेंगे. तो सारा एनर्जी कहाँ जा रहा है? टू ब्रेक दोज हाइड्रोजन, पार्शियल हाइड्रोजन बॉन्ड्स ऑफ वाटर मॉलिक्यूल. एक चीज और, जो अपना वाटर है H2O, ये थोड़ा डिफरेंट प्रॉपर्टी शो करता है. मतलब किसी भी अगर लिक्विड को आप टेम्परेचर डाउन करते हो, उसकी डेंसिटी बढ़ती है ना कि घटती. बट वाटर के केस में वी हैव मैक्सिमम डेंसिटी एट 4 डिग्री सेल्सियस. दैट मीन्स आप एक ग्लास में पानी लो, उसको फ्रिज में रखो. सपोज द वाटर इज एट 20 डिग्री सेल्सियस, उसको फ्रिज में रखे हुए हो एंड धीरे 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 टेम्परेचर फॉल हो रहा है. एंड सपोज इट इज इन डिक्रीज, तो ऐसा नहीं होगा ना कि 20 से डायरेक्ट जीरो पे जाएगा, वो 20 से 19 होगा, 18 होगा, लाइक दैट. तो जब नीचे जा रहा होगा ना टेम्परेचर, तो इनिशियली ये 4 डिग्री पर जैसे ही पहुंचेगा, वहाँ सबसे ज़्यादा डेंसिटी शो करेगा. ओके, इज दिस क्लियर ऑन? 4 डिग्री पर सबसे ज़्यादा डेंसिटी शो करेगा पानी. जैसे ही 4 से नीचे जाएंगे तो डेंसिटी कम होना शुरू होने लगेगा. ओके, अब क्वेश्चन ये आता है कि कोई चीज़ को ठंडा करते हैं तो हम लोग जानते हैं कि वो कॉम्पैक्ट होता है. गर्म करते हैं तो उसकी वॉल्यूम बढ़ती है, उसकी कॉम्पैक्टनेस बढ़ मतलब घटती है, कॉम्पैक्टनेस घटती है, उसकी वॉल्यूम बढ़ने लगती है गर्म करने पर, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाता है मॉलिक्यूल्स का. तो ज़्यादा वाइब्रेट करेंगे, ज़्यादा वॉल्यूम हो जाएगा. तो यहाँ टेम्परेचर कम करने पर इसकी डेंसिटी कम कैसे हो रही है? आप कोई भी अदर देन लिक्विड, आप मिल्क है, आपके पास हनी है, वट एवर द सब्सटेंसेस, उसको ठंडा करो. अगर आप उसको ठंडा करते हो, 0 डिग्री पर लेके जाते हो, उसकी डेंसिटी उसके लिक्विड स्टेट से क्या होगी? ऑलवेज ज़्यादा होगी. यानी एक जमा हुआ हनी एक लिक्विड हनी में डूब जाएगा, लेकिन सिंपल पानी में बर्फ डालते हैं तो वो तैरता है. व्हाट इज द रीज़न? द रीज़न इज कि जैसे ही हम लोग इसको 4 डिग्री से नीचे ले जाना शुरू करते हैं, अभी मैंने बताया था कि सॉलिड स्टेट में हम लोग को पूरा हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, परफेक्ट हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं, राइट? 4 डिग्री पर अभी भी ये लिक्विड स्टेट में है, ये सॉलिड स्टेट में गया नहीं. सॉलिड स्टेट में कब जाएगा? 0 डिग्री पर. यानी जैसे ही 0 पर पहुंचता है, उस समय इसकी क्या होती है कि ये अपने क्रिस्टल फॉर्म करता है, हेक्सागोनल क्रिस्टल्स. और हेक्सागोनल क्रिस्टल्स फॉर्म होने के कारण ऐसा लैटिस फॉर्म होता है जिसके कारण वॉल्यूम बढ़ जाता है मॉलिक्यूल का. यहाँ आप देखो स्ट्रक्चर, दिस काइंड ऑफ स्ट्रक्चर इज फॉर्म. सो हियर देर इज गैप, नो हियर वी हैव गैप. इनिशियली गैप नहीं है, लिक्विड स्टेट में देर इज नो सच गैप. अब गैप आ गया, यानी कुछ वॉइड्स हैं. वॉइड्स मतलब खाली स्थान है. सो इट इज टेकिंग सम वॉल्यूम इन द लैटिस ऑफ वाटर मॉलिक्यूल. सो उसी के कारण वी हैव लेस डेंसिटी, मोर वॉल्यूम, इसीलिए 0 डिग्री पर. एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तुम ऐसा सोचो कि अगर तैरता नहीं बर्फ पानी पर, तो अपना इकोसिस्टम डेवलप होता? कभी लाइफ नहीं हो पाता. तुम ऐसे सोचो कि सपोज ऑन पोल्स वी हैव सी आइस. राइट नाउ जब भी सी आइस फॉर्म होती है तो क्या होता है? वो तैरने लगता है और वो एक तरह से सील्ड की तरह बिहेव करता है, डिजाइनिंग सील्डिंग इफेक्ट. ओके, तो देखो विंटर्स में पोल्स पर सी आइस तो बन जा रहा है आर्कटिक रीजन में. ओके, अब विंटर्स में एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर ज़्यादा ठंडा होता है देन ओशंस. व्हाई इट इज सो? क्योंकि ओशन सलाइन वाटर है, और अभी बताया था कि सलाइन वाटर की स्पेसिफिक हीट बहुत ज़्यादा होती है. मतलब वाटर की ज़्यादा होती है तो सलाइन की और भी बढ़ जाती है. तो क्या होता है कि स्पेसिफिक हीट और ज़्यादा है, दैट मीन्स इट रिक्वायर्स मोर टेम्परेचर to cool it down and more temperature to warm it up. गर्म करने में भी ज़्यादा एनर्जी चाहिए उसको, ठंडा होने में भी ज़्यादा एनर्जी. जल्दी गर्म ना होगा ना जल्दी ठंडा होगा. जैसे कि आप आयरन के एग्जाम्पल से लो, हम लोग जो प्रेस करने वाला आयरन यूज़ करते हैं, जितना ही सस्ता होगा आयरन तुरंत गर्म हो जाता है. 200 वाला आयरन का यूज़ करो, तुरंत गर्म हो जाएगा. लेकिन अच्छा एक फ्लिप्स ब्रांड कंपनी का लोगे, इट विल टेक टाइम टू वार्म अप एंड टू कूल डाउन. ओके, जल्दी ठंडा भी नहीं हो, कूल डाउन में भी उसको समय लगेगा. तो उसका अंदर का जो मटेरियल है बेसिकली उसकी स्पेसिफिकिटी ज़्यादा है. ओशंस में होती है, ओशंस में
अपोजिट होता है, जैसे अभी विंटर्स में लैंड बहुत ठंडा हो जाएगा लेकिन ओशंस अभी भी वार्म रहेंगे क्योंकि वो प्रीवियस समर का अभी तक हीट को स्टोर किए हुए हैं। वैसे ही पोल्स पर क्या होता है कि एटमोसफियर ज़्यादा ठंडा होता है तो एटमोसफियर के कॉन्टैक्ट में जो भी वाटर्स होती हैं वो तुरंत फ्रीज करके सॉलिड स्टेट में आ जाती हैं। और अभी बताया कि सॉलिड स्टेट में जैसे ही आएंगी इट विल ऑलवेज फ्लोट। अगर सोचो फ्लोट नहीं करता तो क्या होता, वो सिंक करता और सी फ्लोर पर एक लेयर बन जाता, फिर नया एटमोसफियर के कॉन्टैक्ट में नया पानी आता वो आइस में कन्वर्ट होता फिर वो नीचे गिर के एक लेयर बन जाता, ऐसे लेयर बाई लेयर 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 फॉर्म होकर फुल ओशन ही फ्रीज हो जाता। सो उसके बाद तो कोई फिश हो ही नहीं पाती, ना कोई एनिमल्स हो पाते, सोच रहे इतना इंटेंस उधर कूलिंग हो जाता है इधर, राइट। सो तुम ये सोचो कि कितना इम्पॉर्टेंट है ये वॉल्यूम का बढ़ना, ठंडा होने पर डेंसिटी कम होना, एंड दैट्स वाई ये एक सी पर ओशन, मतलब ओशन पर एक सी आइस का लेयर फॉर्म कर दे रहा है, एंड दैट सी आइस इज अ इंसुलेटर ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी व्हाटएवर। तो हीट को अंदर आने नहीं दे रहा है, बाहर के जो ठंडी हीट है उसको अंदर आने नहीं दे रहा और प्रोटेक्ट करके रख रहा है। इट इज हैविंग अ सिग्निंग इफेक्ट ऑन द ओशन और इस तरह से नीचे लाइफ सर्वाइव कर जाता है। अब क्वेश्चन है वही, व्हाई आइस फ्लोट्स ऑन वाटर। सो देखो एक्चुअली में ना ये सारा चीज क्यों हो रहा है, वाटर मॉलिक्यूल जो है उस वाटर मॉलिक्यूल का कुछ ऐसा शेप होता है, अभी मैंने दिखाया था यहाँ जो एंगल है ना, दिस इज 104.5, ओके, बिकॉज ऑफ दिस एंगल ओनली इट इज शोइंग एनामलस बिहेवियर। ओके, वाटर मॉलिक्यूल में ऐसा कोई भी अदर मॉलिक्यूल एक्सेप्ट वाटर उस पर ऐसा चीज नहीं होगा, और ऐसा ये एंगल्स फॉर्म क्यों हो रहे हैं क्योंकि हियर वी हैव पार्शियल पॉजिटिव एंड पार्शियल नेगेटिव चार्जेस, बिकॉज ऑफ दैट देयर इज सम अट्रैक्शन एंड द बॉन्ड एंगल इज फॉर्मिंग ओवर हियर इज 104.5। ओके, सो इसके कारण ये एक एनामलस बिहेवियर शो कर रहा है, एंड या सम अदर प्रॉपर्टीज ओवर हियर, इसकी डायलैक्ट्रिक कॉन्स्टेंट बहुत ज़्यादा होती है, हीट कैपेसिटी ज़्यादा होती है, वाटर सॉलिड फेज फेज में लेस डेंस होता है देन लिक्विड वाटर, ये बहुत स्टेट्स डिफरेंट स्टेट्स में चेंज हो सकता है, एंड इट कैन डिजॉल्व मेनी दिस थिंग कंपाउंड्स ऑन द अर्थ, सो यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी है वाटर। अब देखो सॉलिड स्टेट में ऐसा करके देखते हैं कि अभी मैंने बताया कि जब भी लिक्विड स्टेट से वाटर सॉलिड स्टेट में जाता है तो उसकी डेंसिटी कम होती है, वॉल्यूम बढ़ती है। अब आप ऐसा सोचो कि एक पिस्टन है, पिस्टन आप जानते हो जो भी एक इंजन होता है, पेट्रोल इंजन या डीजल इंजन, उसमें पिस्टन्स होते हैं, तो पिस्टन में क्या होता है कि प्रेशर रिलीज होता है और प्रेशर इंक्रीज होता है और रिलीज होता है। जब आप सिरिंज का एग्जांपल ले लो, सिरिंज जो हम लोग यूज़ करते हैं वैक्सीनेशन के लिए, तो सिरिंज में क्या होता है अगर नीचे की ओर प्रेस करते हैं तो प्रेशर बढ़ता है, ऊपर की ओर उसको खींचते हैं तो प्रेशर कम होता है। अब सोचो कि वैसा ही सिस्टम में उसी सिरिंज के अंदर पानी रख दिए, ठीक है, और उसके जो सिरिंज का मुंह है उसको हम लोग क्लोज कर दिए, जो जिधर से निकलता है वाटर उसको क्लोज कर दिए। अब अगर ऊपर से हम लोग प्रेस करेंगे तो उसमें प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा दैट मीन्स उसमें डेंसिटी बढ़ने लगेगी क्योंकि सब वाटर के मॉलिक्यूल्स क्लोज आ रहे हैं, राइट, क्लोज आ रहे हैं, इज दिस क्लियर और नॉट। अब ऐसे सिचुएशन में उसको हम लोग डाल देते हैं फ्रिज के अंदर, फ्रिज के अंदर अगर 0 डिग्री से नीचे लेके जा रहे हैं टेम्परेचर, इन रियलिटी अगर सिंपल पानी को रखो 0 डिग्री पर तो बर्फ बनना शुरू हो जाता है, बट चूंकि यहाँ प्रेशर ज़्यादा है, हम अभी बताए थे ना कि जब भी लिक्विड से सॉलिड में जाता है तो अपने वॉल्यूम को इंक्रीज करता है, डेंसिटी को डिक्रीज करता है, यानी कोई भी अगर बोतल को फुल भर के रख दो फ्रिज के अंदर तो वो ब्रस्ट कर जाता है, क्यों, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ जाता है उसका, आइस का वॉल्यूम बढ़ जाता है लिक्विड वाटर से। ओके, तो वैसे ही कह रहे हैं कि वॉल्यूम बढ़ता है जब भी लिक्विड से सॉलिड में जाओ, और तुम यहाँ ऑलरेडी प्रेशर को बिल्ड करके रखी हो, वॉल्यूम बढ़ने ही नहीं दे रही हो, सिरिंज से प्रेशर लगा रही हो या पिस्टन से प्रेशर लगा रही हो, ऐसा सोचो, तो जब भी तुम ऐसे लगाओगे तो क्या होगा, अब वो टर्न तो होना चाहिए था 0 डिग्री पर सॉलिड स्टेट में, बट वो हो नहीं पा रहा है क्योंकि बिकॉज ऑफ सम आर्टिफिशियल प्रेशर ऑन इट। ओके, सो इट्स लाइक दैट, होना चाहिए था बट हो नहीं पा रहा है, प्रेशर इतना ज़्यादा है कि वॉल्यूम उसका इंक्रीज ही नहीं कर पा रहा है। तो उसमें क्या होता है कि ऐसे आप टेम्परेचर नीचे फॉल डाउन करते जाओ, सो देयर इज अ थ्रेशोल्ड, जब ऐसा होगा कि वो मैटर वो फिर कहेगा भाड़ में जाओ तुम, हम बढ़ेंगे और ब्रस्ट करके वो फाइनली सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। सो देयर इज अ लिमिट, अब वो लिमिट डिपेंड करता है कि तुम्हारा प्रेशर कितना स्ट्रांग है, कि तुम्हारा सिरिंज प्लास्टिक का है कि मेटल का है, इस पर डिपेंड करता है। एक ऐसा टेम्परेचर आएगा जब वो वाटर जो भी अंदर वाटर है
वो डायरेक्ट फ्रीज हो जाएगा, मतलब -20 पर या -30 पर देयर इज अ टेम्परेचर, जब वो ब्रस्ट करके वो फाइनली सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। एक सिंपल एग्जांपल देते हैं, आइस स्केटिंग। इंडिया में मॉल्स में आइस स्केटिंग होता है, ओके, दिल्ली मुंबई हर जगह है। तो उसमें क्या होता है, जो हम लोग स्केट वाले जूते पहनते हैं वो बहुत पॉइंटेड होता है, वाई, और वो पॉइंटेड चीज़ों से हम लोग ईजिली कैसे फिसल जाते हैं उस पर। तो देखो इसमें होता क्या है कि हम लोग जानते हैं जो प्रेशर होता है दैट इज फोर्स पर यूनिट एरिया, ओके, यानी एरिया को कम करेंगे तो प्रेशर बढ़ेगा, राइट। अगर आप सोचो कि जो हम लोग वो जूते पहन रहे हैं स्केटिंग के लिए, आइस स्केटिंग के लिए, तो उसमें अगर पॉइंटेड ना करें तो प्रेशर कम लगेगा, पॉइंटेड है तभी तो प्रेशर ज़्यादा लग रहा है, फोर्स पर यूनिट एरिया, एरिया कम तो प्रेशर ज़्यादा, ओके। जब भी आप सॉलिड पर प्रेशर दोगे, सॉलिड आइस पर, तो मेल्ट कर जाएगा, इज दिस क्लियर? क्योंकि ज़्यादा प्रेशर में वो लिक्विड स्टेट में रह सकता है, सॉलिड स्टेट में नहीं। सॉलिड स्टेट में प्रेशर कम होना चाहिए, अभी सिरिंज का एग्जांपल हम दिया थे, ठीक है, क्योंकि सॉलिड स्टेट में उसको वॉल्यूम ज़्यादा चाहिए, तो उसका प्रेशर रिलीज होना चाहिए, ना कि प्रेशर बढ़ना चाहिए। तो जैसे ही आप आइस पर, आइस आइस है और उस पर आइस स्केटिंग करते हैं यूजिंग दैट स्पेशल शूज, वहाँ प्रेशर बढ़कर वो लिक्विड में कन्वर्ट कर देता है उस एरिया को, जहाँ भी आप खड़े हो, तो आप बेसिकली लिक्विड वाटर के ऊपर मूव कर रहे हो एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर, ना कि सॉलिड पर, ओके। इट्स नॉट अ सॉलिड, इट्स अ लिक्विड, लिक्विड वाटर। और लिक्विड वाटर कैसे हो रहा है, क्योंकि आप रैंडमली वहाँ खड़े होकर प्रेशर को इंक्रीज कर रहे हो, प्रेशर को इंक्रीज होने से सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है इन अ केस ऑफ आइस, एंड दैट्स वाई यू आर सिंपली एकदम आसानी से हम लोग मूव कर पाते हैं। अगर वो सॉलिड आइस रहता तो फ्रिक्शन ज़्यादा होता, हम इतना जल्दी फिसल नहीं पाते उस पर, ओके। सो दिस इज द थिंग। Now moving to the next. अब आते हैं concept of humidity. Okay. So humidity कहने का मतलब है water vapor कितना है. Humidity कहने का ये मतलब नहीं है कि कितना solid ice है या कितना liquid water है. It's more or less water vapor. Okay. It can be in different forms also. Fog के form में हो सकता है, humidity बढ़ सकती है, फिर mist के form में हो सकता है. So yeah, different kinds of things. So water vapor is the most important gas in the atmosphere in when it comes to the atmospheric processes. It is very important. Jitni cheeze chal rahi hai na, it's all because of water vapor and because of its latent heat of condensation. Abhi bataya tha. It's like a petrol for most of the atmospheric this thing processes. Okay. Now this water vapor is it's a variable gas. Okay. Iska jo range hota hai 0 to 4% ke beech mein vary karta hai. तुम जब देखोगे द मोस्ट अबंडेंट गैस इज नाइट्रोजन, ओके, नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन टुगेदर इट इज अराउंड आई गेस 99%, 78+21, ओके 99%, 1% में तीसरे नंबर पर आर्गन गैस आती है, फिर CO2 आता है चौथा गैस। बट जो वाटर वेपर है इट कैन बी इन बिटवीन एनीवेयर आफ्टर नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, आर्गन की जगह पर वाटर वेपर भी हो सकता है थर्ड मोस्ट अबंडेंट, अगर आप ओशन के क्लोज हो। इफ़ यू आर समवेयर इन डेजर्ट वहाँ वाटर वेपर एकदम कम होगा। सो ये 0 to 4% के बीच में वैरी करता है, ओशन के पास 4% और डेजर्ट या कॉन्टिनेंट के अंदर एकदम डेजर्ट में देयर वी हैव 0, close to 0%। ओके, नाउ सपोज यू हैव अ पार्सल ऑफ एयर एंड इट्स अ काइंड ऑफ एडियाबेटिक पार्सल एंड इट्स आइसोलेटेड पार्सल एंड एडियाबेटिक पार्सल। आइसोलेटेड करने का मतलब कि ये जो है सपोज दिस पार्सल इज बेसिकली लाइक अ थर्मस। थर्मस में अगर हम लोग कोई चीज़ को डालते हैं तो क्या होता है, इन अंदर का मटेरियल बाहर नहीं आता है, जो भी मैटर है थर्मस के अंदर वो बाहर नहीं आता है, बाहर की चीज़ें अंदर नहीं जाती हैं। एट द सेम टाइम देर इज नाइदर गेन और नॉर लॉस ऑफ एनर्जी फ्रॉम थर्मस बॉटल टू द सराउंडिंग और फ्रॉम सराउंडिंग टू द थर्मस बॉटल। ओके, नाउ इस थर्मस में वी हैव वाटर वेपर नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, तीन चीज़ें हैं हमारे पास। तो N2 मॉलिक्यूल इज इन ये ग्रीन वाले, नाइट्रोजन ऑक्सीजन रेड वाले, O2 मॉलिक्यूल दो मॉलिक्यूल्स हैं और ये H2O हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन। ओके, नाउ अगर आप किसी भी पार्सल को, ये चीज़ को हम लोग सेकेंड चैप्टर में डिटेल में देखेंगे, बट ये चीज़ याद रखो, कोई भी पार्सल है अगर उसको आप लिफ्ट करते हो तो क्या होगा, प्रेशर जो एक्सटीरियर प्रेशर है, एक्सटर्नल प्रेशर है, वो कम होता है, राइट। हम लोग जानते हैं आप जैसे जैसे ऊपर जाते हो तो प्रेशर कम होता है, राइट, एल्टीट्यूड के साथ प्रेशर डिक्रीज करता है। तो पार्सल अगर सपोज मीन सी लेवल पर है, वहाँ प्रेशर लग रहा है एटमोस्फेरिक प्रेशर 180 mBq, दैट इज इक्वल टू 1013 mBq,
लेकिन जैसे जैसे आप ऊपर जाते हो 1 ATM 0.5 ATM में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर 0.2 0.1, ऐसे एक्सटर्नल प्रेशर कम लग रहा है। अब सोचो कि इस पर बाहरी प्रेशर कम लग रहा है तो अंदर वाला प्रेशर तो स्टिल सेम है ना, क्योंकि ये एक तरह का आइसोलेटेड बॉडी है और एडियाबेटिक मूवमेंट कर रहा है, यानी एक्सचेंज ऑफ हीट नहीं कर रहा है सराउंडिंग से, एक्सचेंज ऑफ एनर्जी नहीं कर रहा है, तो अमाउंट ऑफ मटेरियल इनसाइड विल रिमेन सेम, बट अमाउंट ऑफ मटेरियल आउटसाइड दिस पार्सल विल चेंज विद हाइट, विल डिक्रीज विद हाइट। सबसे ज़्यादा गैस मॉलिक्यूल जितने भी मटेरियल्स हैं एटमोसफेयर में क्लोज टू द सर्फेस ज़्यादा है, एज वी मूव अप अमाउंट कम होगा, भारी कम होना, हल्के वाले ऊपर मिलेंगे, सो प्रेशर विल बी लेस एज वी मूव अप, तो एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ने लगता है। एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ेगा तो ये पार्सल का साइज बढ़ जाएगा। रिमेंबर मैंने एनर्जी और मैटर का एक्सचेंज बोला था कि ये चीज़ें नहीं हो सकती, बट वॉल्यूम के बारे में कुछ नहीं बोला था। वॉल्यूम विल चेंज क्योंकि एक्सटर्नल इज नाउ मोर देन इंटरनल इज मोर देन द एक्सटर्नल। जैसे जैसे ऊपर जाता है इसका वॉल्यूम बढ़ता है। इसको ऐसे समझो कि हम लोग जो हीलियम वाले बलून यूज करते हैं वो ऊपर क्यों उठता है, क्योंकि वो हीलियम गैस आसपास के गैस से हल्का है, हाइड्रोजन एंड सेकेंड होता है हीलियम, एटॉमिक नंबर 2, यानी हल्का है राइट। और आसपास की जो गैसेज हैं उसमें है नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड एंड आर्गन, दीज आर 4 मोस्ट अबंडेंट गैसेज। इन सारे का मॉलिकुलर मास हीलियम से नो डाउट ज्यादा है राइट। और इट्स लाइक अ तेल और पानी वाला कॉन्सेप्ट, अगर पानी में तुम तेल को डालोगे तो तेल हमेशा ऊपर उठता है क्योंकि लेस डेंसिटी होती है, वैसे ही हीलियम गैस इन सब के बीच में तेल की तरह है, तो वो ऊपर उठता है, हल्का है राइट। इट विल मूव अप एंड एज इट मूव्स अप बलून के अंदर का तो प्रेशर बढ़ना शुरू हो जाएगा क्योंकि एक्सटर्नल प्रेशर डिक्रीज कर रहा है। तो कुछ हाइट जाने के बाद हीलियम बलून्स फट जाते हैं। क्यों फट जाते हैं? क्योंकि एक्सटर्नल प्रेशर बहुत कम हो गया, इंटरनल प्रेशर कंटिन्यूसली इंक्रीज करते जा रहे हैं, एंड इंक्रीज करने के कारण वॉल्यूम का साइज बढ़ने लगता है। एंड देयर वाज अ टाइम जब ऐसा होता है, देयर इज अ टाइम जब एक्सटर्नल प्रेशर इज वेरी लेस, इंटरनल प्रेशर इज ग्रेटर देन द थ्रेशोल्ड लिमिट ऑफ दैट प्लास्टिक बलून। प्लास्टिक बलून का कुछ इलास्टिसिटी होगा, जैसे उसके इलास्टिसिटी के थ्रेशोल्ड से वो ऊपर बढ़ेगा देन इट विल ब्रस्ट। ओके, तो यहाँ समझने वाली दो चीज़ें हैं। अगर कोई भी पार्सल जो एडियाबेटिक पार्सल है, एडियाबेटिकली मूव कर रहा है, वो ऊपर जाता है तो इसका वॉल्यूम बढ़ता है, और नीचे आता है तो वॉल्यूम घटता है। वॉल्यूम क्यों घटेगा नीचे जाने पर? क्योंकि नाउ वी हैव मोर प्रेशर, सो एक्सटर्नल प्रेशर इज मोर, इंटरनल इज लेस, एंड फाइनली द साइज विल चेंज। अब ये देखो, जब भी ऊपर जा रहा है वॉल्यूम बढ़ने से क्या हो रहा है? जो कोलिजन्स हो रहा है दैट विल बी लेस राइट, लेस नंबर ऑफ कोलिजन्स, क्योंकि आप सोचो कि एक छोटा सा कमरे में 10 लोग हैं। ओके, ये 10 लोग 10 गैसेस मॉलिक्यूल की तरह समझ लो, और एक बड़ा रूम है, बहुत बड़ा रूम है, उसमें 10 लोग हैं, वो रैंडमली दौड़ रहे हैं, ज़्यादा टकराएंगे कहाँ? छोटे वाले रूम में, क्योंकि क्लोज हैं राइट। और हम लोग जानते हैं कि एनर्जी जनरेट करने के लिए देर शुड बी सम कोलिजन राइट, देर शुड बी सम कोलिजन, देर इज मोर काइनेटिक एनर्जी। मोर काइनेटिक एनर्जी कब होगा? कब ज़्यादा तेज दौड़ेंगे? जब खाली जगह होगा राइट। सो पार्सल ऊपर जब जाता है इतना जगह खाली हो जाता है, स्पेस इतना ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है कि टेम्परेचर फॉल डाउन करने लगता है। बट एज वी मूव डाउन एडियाबेटिकली देन देर इज अ इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर, क्योंकि अब नाउ दे आर मोर क्लोज, देर इज मोर कोलिजन, एंड या दैट्स द रीजन वी हैव मोर टेम्परेचर, मोर कोलिजन, मोर द टेम्परेचर। ओके, सो नाउ हाउ टू एक्सप्रेस दिस ह्यूमिडिटी? तो वी हैव डिफरेंट टर्म्स फॉर दैट। द फर्स्ट टर्म इज कॉल्ड एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, नाम से ही पता चल रहा है एब्सोल्यूट। ओके, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी बेसिकली क्या होता है कि कोई भी पार्सल में कितना मास ऑफ वाटर वेपर है टू द वॉल्यूम ऑफ एयर इन दैट पार्सल। ओके, सपोज एयर कहने का मतलब यहाँ नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी होगा, मतलब आर्गन भी होगा, H2O भी होगा, CO2 भी होगा, पूरा उस एयर पार्सल का आप वॉल्यूम निकाल लो, उसमें कितना वाटर वेपर है। तुम ऐसे समझो कि ये बलून है, ओके, दैट्स अ पार्सल, देयर इज नो एक्सचेंज ऑफ हीट एंड एनर्जी। इसमें सपोज कि मास ऑफ वाटर वेपर इज से 10 grams एंड द टोटल वॉल्यूम इज से 20 cm³। ये जो वॉल्यूम है इस बलून का 20 cm³ है, तो 10/20 इज द एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। समझ में आया? सो इट्स अ ग्राम पर मीटर क्यूब, ग्राम इज फॉर मास एंड मीटर क्यूब इज सिंपली यूज फॉर वॉल्यूम। ओके, अब देखो एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी जो होता है इट हैज सर्टेन लिमिटेशंस एंड द रीजन इज वॉल्यूम में चेंज होना ही इसका सबसे बड़ा लिमिटेशन।
तुम ऐसे सोचो कि कोई पार्सल है, अगर उसको ऊपर लिफ्ट करेंगे तो क्या होगा, वॉल्यूम बढ़ेगी। वॉल्यूम बढ़ेगी यानी कह सकते हैं कि एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी जो अर्थ सरफेस पे था वो ऊपर जाने पर डिक्रीज कर जाएगा, क्योंकि वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है एंड एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम। इज दिस क्लियर टू यू नॉट? CSIR का प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में ये कॉन्सेप्ट था, ट्राई टू फोकस ओवर हियर, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। वॉल्यूम चेंजेस विद हाइट, ओके। सो एक पार्सल है जो कि अर्थ सरफेस पर है, उसको हम लोग लेके जा रहे हैं 1 किलोमीटर की ऊंचाई पर, तो क्या होगा, वॉल्यूम इंक्रीज कर जाएगा पार्सल का। रिमेंबर ये जो मूवमेंट है पार्सल का वो एडियाबेटिक होना चाहिए, यानी देयर इज नो एक्सचेंज ऑफ हीट एंड नाइदर एक्सचेंज ऑफ मैटर विद द सराउंडिंग, तो ऊपर ले जाने पर वॉल्यूम इंक्रीज करेगा, एंड सिंस देयर इज इंक्रीज इन वॉल्यूम सो देयर मस्ट बी डिक्रीज इन एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी हाइट के साथ घटता है, पॉइंट टू बी नोटेड, लिख लो। ओके, नाउ वी हैव मिक्सिंग रेशियो, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, सी दीज टर्म्स आर लाइक ईच अदर, मतलब दे आर वेरी लाइक, ओके, लाइक इस तरह से समझ लो कि इतने कॉमन है, एक तरह के डेफिनेशंस मिलेंगे, तुम कंफ्यूज हो जाओगे, तो इसके कॉन्सेप्ट क्लियर हो, सीधे फॉर्मूला अगर याद करोगे भूलना ही है। ओके, आई डिड सेम मिस्टेक इन माय फर्स्ट सेमेस्टर, ओके, फॉर्मूला याद रखने से नहीं होगा। ओके, सो द मिक्सिंग रेशियो इज बेसिकली मास ऑफ वाटर वेपर इन ए यूनिट ऑफ एयर कंपेयर टू द रिमेनिंग मास ऑफ ड्राई एयर। यहाँ हम लोग क्या कर रहे हैं कि वाटर वेपर का कितना मास है बाई उस पूरे पार्सल में ड्राई एयर का कितना मास है। ड्राई एयर कहने का मतलब इस नीचे वाले डिनोमिनेटर में हम लोग वाटर वेपर का मास को ऐड नहीं करेंगे, इसको ऐसे समझें जैसे इसमें है टोटल 100 ग्राम इस पार्सल में, जिसमें से 10 ग्राम है वाटर वेपर और 90 ग्राम अदर ड्राई गैसेज है, तो 10/90 इज मिक्सिंग रेशियो, इट्स नॉट 10/100। 100 नहीं ले सकते हैं, याद रखना 100 मिक्सिंग रेशियो में नहीं लेंगे, क्योंकि उस 100 में ड्राई प्लस वेट दोनों आ रहा है, टोटल मास यहाँ बोल ही नहीं रहा है, इट इज टॉकिंग अबाउट ड्राई एयर मास। ओके, इट्स अ रेशियो ऑफ ड्राई टू दिस थिंग, वाटर वेपर टू द ड्राई। ओके, सो हमेशा ये ग्राम टू केजी होता है, ओके, इसका रेशियो होगा ग्राम पर केजी। अब देखो इसको ज्यादा प्रीफर करते हैं मेट्रोलॉजिस्ट, द रीजन इज मास वोंट चेंज। मास इज बेसिकली व्हाट, बाय डेफिनेशन अगर देखो मास इज बेसिकली अमाउंट ऑफ मैटर इनसाइड अ बॉडी एंड इट विल रिमेन द सेम। तो जो हम बोलते हैं ना कि लाइक अभी हम डाइट पर हैं तो हम अपना वेट कम कर रहे हैं, आप वेट कम नहीं कर रहे हो, आप अपने मास को कम कर रहे हो, मतलब वेट तो जी पे डिपेंड करता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पर। मून पर आपका वेट अलग होता है, अर्थ पर अलग होता है, क्योंकि वहाँ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी अलग है, वहाँ 1/6 हो जाता है, यहाँ 9.8 है अपना जी। सो वेट इज व्हाट, वेट इज नॉट योर मास, ट्राई टू, हम लोग गलत बोलते हैं, तुम सोच के देखो ना, हम लोग बोलते हैं कि आपका वेट कितना है, एक्चुअली आपका मास कितना है, अमाउंट ऑफ मैटर इनसाइड योर बॉडी कितनी है। आप ज़्यादा हेल्दी डाइट खाओगे तो अच्छे मसल्स आएंगे, लाइक आपके बॉडीज में मतलब प्रॉपर मसल्स फॉर्म होंगे, और बेकार खाना खाते हो, अनहेल्दी खाते हो तो फैट जनरेट होते हैं। सो यू आर एडिंग एंड रिमूविंग बेसिकली दिस थिंग, नो मास। ओके, एक चीज़ और, जो मास होता है थ्रू आउट द यूनिवर्स विल नेवर चेंज। जो मास अगर हम 100 ग्राम के अर्थ पर हैं तो 100 ग्राम मेरा मास वहाँ भी होगा। और तुम सबसे बड़ी गलतियाँ हम ये करते हैं, एक तो वेट बोलते हैं कि इसका वेट कितना है 70 kg, वेट इज़ अ फोर्स एंड फोर्स का यूनिट kg नहीं होता है, फोर्स का यूनिट न्यूटन होता है। तो कभी सुने हो कि लाइक भैया 5 न्यूटन टमाटर पैक कर दो, 5 न्यूटन प्याज पैक कर दो, ऐसे न्यूटन नहीं बोलते हैं ना, हम लोग बोलते हैं 5 kg। सो एक तो वेट बोल रहे हो और फिर केजी लगा रहे हो, या इट्स लॉट्स ऑफ साइंस यू नो, ओके, हर जगह है। सो एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी एंड मिक्सिंग रेशियो इज डिफिकल्ट टू मेजर। अब मास को मेजर कर रहा है, इट्स वेरी डिफिकल्ट, ओके, कि कितना वाटर मॉलिक्यूल है। इन रियलिटी तुम जब देखो इस चीज़ को मेजर करना इम्पॉसिबल, क्योंकि ये वाटर मॉलिक्यूल्स बहुत ही छोटे हैं एंगस्ट्रम में साइज गैसेस का, इवन अदर भी गैसेस हैं बहुत छोटी हैं, इट्स डिफिकल्ट टू मेजर। सो व्हाट वी डू इज वी यूज अदर टर्म्स लाइक रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ड्यू पॉइंट टू फाइंड मॉइस्चर कंटेंट इन द एयर, और मॉइस्चर कंटेंट से ही बेसिकली पता चलता है कि या यहाँ लाइक स्टेबिलिटी होगी कि अनस्टेबिलिटी होगी आफ्टर फ्यू डेज, तो हम लोग फिर प्रेडिक्शंस करेक्टली लगा पाएंगे।
ओके, मॉइस्चर इज वेरी इंपॉर्टेंट, टेम्परेचर, मॉइस्चर, प्रेशर, दीज पैरामीटर्स आर इंपॉर्टेंट फॉर मेट्रोलॉजिस्ट. ओके, अभी इस फोटो से समझते हैं. वी हैव टू पार्सल. अभी मैंने बताया था कि कोई भी पार्सल ऊपर उठता है तो उसका वॉल्यूम बढ़ता है क्योंकि एक्सटर्नल प्रेशर डिक्रीज हो रहा है. अब वॉल्यूम बढ़ेगा तो देर इज अ लेस चांसेस ऑफ कोलिजन. इज दिस क्लियर और नॉट? सो टेम्परेचर फॉल डाउन करेगा, वो चीज़ सही है. अब देखो ये जो पार्सल है इसका जो साइज है 1 m³ है, मास ऑफ द पार्सल है 1 kg. ओके, लेकिन अब जैसे ही ऊपर गया मास ही सेम. अभी बताया था मास विल नेवर बी चेंज, अल्टीट्यूड कहीं यूनिवर्स में कहीं जाओ मास हमेशा सेम रहता है. बट नाउ वॉल्यूम देखो 2 m³ की हो गया, बड़ा हो गया वॉल्यूम. तो अब देखते हैं कि कैसे कैसे चीज़ें चेंज हो रही हैं. इस 1 kg मास ऑफ पार्सल में 20 g हमारा था वाटर वेपर. ओके, 20 g एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी इज 20 g/m³. एब्सोल्यूट क्या था अभी पीछे से देखो, चेक सी दिस एब्सोल्यूट वेयर इट इज हियर. एब्सोल्यूट इट्स व्हाट, g/m³, यानी 20/1 m³. दिस इज योर वॉल्यूम, दिस इज योर मास ऑफ वेपर. तो 20 g/1, इसलिए 20. एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी इज 20 g/m³. मिक्सिंग रेशियो क्या था, मिक्सिंग रेशियो था कि कितना वाटर वेपर है और कितना ड्राई है. सो वेट पार्ट कितना है बाई टोटल ड्राई कितना है, तो अगेन 20/1, इट्स बिकम 21. लेकिन ऊपर जाकर देखो अब मिक्सिंग रेशियो चेंज हुआ क्योंकि मास चेंज नहीं हुआ, स्टिल मास सेम है. अभी भी ड्राई मटेरियल 1 kg है और वेट मटेरियल 20 g ही है, तो 20/1 इट विल रिमेन 20. बट वॉट अबाउट एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, सिंस एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी डिपेंड्स अपॉन द वॉल्यूम, सो नाउ 20, देखो यहाँ 20 था, नाउ इट्स 10. कैसे ये 10 हो गया, दो है ना, 2/ ये देख रहे हो, दिस बिकम्स 2 m³, नाउ इट्स 2 m³, थिंक ऑफ इट. सो ये कम हो जाएगा ना, 2/20, सो इट बिकम 20/2, दैट बिकम्स 10 g. ओके, मास बाई वॉल्यूम होता है ना. अभी देखो फॉर्मूला, देखो हमेशा फॉर्मूला भी याद रखो यहाँ, क्या है, मास बाई वॉल्यूम यानी g/m³. सो इट बिकम्स 20/2, दैट इज 10 g/m³. सो हम लोग यहाँ देख सकते हैं कि एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी इज वेरिंग विद हाइट बट मास इज नॉट वेरिंग. स्टिल हम लोग मिक्सिंग रेशियो का यूज नहीं करते क्योंकि इसको थोड़ा मुश्किल है फाइंड करना. ओके, तो इसलिए मेट्रोलॉजी में यूज नहीं करते. नाउ वी विल सी अदर थिंग्स. अब देखो इस पर भी न्यूमेरिकल्स आए हुए हैं एग्जाम में. सो इट्स अ वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो. अभी हम लोगों ने मिक्सिंग रेशियो सिर्फ देखा था, नाउ इट्स अ वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो. सो बेसिकली वहाँ क्या बोलेंगे एग्जाम में, ऐसा क्वेश्चन भी आएगा ना, वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो निकालिए, तो तुमको कोई भी एक गैस दे देंगे जैसे ओजोन गैस, और बोल देंगे कि नंबर ऑफ एयर मॉलिक्यूल्स इतना है. सपोज 1 million एयर मॉलिक्यूल्स हैं और उसमें नंबर ऑफ से ओजोन मॉलिक्यूल है 1 million में 10,000, तो वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो निकल गया. तो बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, जिस गैस के का नंबर दिया रहेगा बाय टोटल एयर मॉलिक्यूल, वही होता है वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो. सो हियर Ri इज इक्वल टू Ni/Na. Ni इज व्हाट, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ आइस गैस. इसमें वही नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को कंसीडर करते हैं जो दिया रहता है, ओजोन दे देंगे, कार्बन डाइऑक्साइड दे देंगे, आर्गन दे देंगे. एंड Na इज व्हाट, Na इज द नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स इन द एयर. सो Na इज नथिंग बट टोटल मॉलिक्यूल्स ऑफ इंडिविजुअल गैसेस. इंडिविजुअल गैसेस जितने भी हैं, इसमें तुम्हारे वो ओजोन भी कंसिडर करना पड़ेगा टोटल. ओके, टोटल इट्स सिग्मा Ni जितने भी हैं. ओके, इज दिस क्लियर? ओके, नाउ वी हैव मास मिक्सिंग रेशियो. मास मिक्सिंग रेशियो क्या होता है, वहाँ हम लोग नंबर को कंसिडर कर रहे थे, यहाँ हम लोग मास को कंसिडर करेंगे. तो जैसे आर्गन या ओजोन, ओजोन का होता है कितना मास, 16 × 32 48 होता है O3. ऑक्सीजन का होता है 16, 16 × 3 इट इज 48. तो 48 हो जाएगा मॉलिकुलर मास ऑफ ओजोन. बाई Ma क्या हो जाएगा, जितने भी गैसेज, ऑल इंडिविजुअल गैसेज का मास, उसको सम कर देंगे और निकाल लेंगे मास मिक्सिंग रेशियो. तो ये दोनों भी पूछ सकते हैं, या इन दोनों के को कंबाइन करके एक तीसरा आता है, इट्स अ रिलेशन ऑफ मास मिक्सिंग रेशियो विथ वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो. और इसमें भी जो सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, दैट इज दिस एंड दिस इक्वल टू के बात का ये जो है. ओके, दिस रिलेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. पिछले बार भी इस पर क्वेश्चन आया हुआ है, याद रखना जो मॉलिकुलर वेट ऑफ एटमोसफियर होता है,
जितने भी गैसेज हैं उसको हम लोग कंसिडर करते हैं 28.97. सो दिस एम ए इज 28.97. ओके ना, इस फॉर्मूला से अगर जैसे ये देखो, यहाँ हम लोग सिंपली क्या कर रहे हैं, दिस इज एम आई बाई एम ए, राइट? इस एम आई बाई एम ए को आर आई के साथ इंटू कर दो. वाट इज दिस आर आई? मीन्स आर आई इज ओवर हियर, इट्स अ वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो. सो एम आई बाई एम ए विच इज फ्रॉम हियर, एम आई बाई एम ए इंटू आर आई इज नथिंग बट अ रिलेशन बिटवीन वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो एंड मास मिक्सिंग रेशियो. Now here we have a simple example. The typical volume mixing ratio of ozone in the urban air. यहाँ volume mixing ratio दिया हुआ है 0.1, यानी आर आई इज गिवेन. दिस इज योर वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो, इट इज ऑलरेडी गिवेन. वट इज द ओजोन मास मिक्सिंग रेशियो, यानी हम लोग को निकालना है ये मास मिक्सिंग रेशियो. तो कैसे निकालेंगे? सब चीज गिवेन है. देखो मॉलिकुलर वेट ऑफ ओजोन 48 होता है, वी नो. सो दिस एम आई हम लोग को मिल गया 48. टोटल मॉलिकुलर मास कितना होता है? 28.97. ओके, टोटल मॉलिकुलर वेट हो गया 28.97. एंड 0.1 गिवन दिया ही हुआ है. 0.1 इज व्हाट? दिस इज योर वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो, इट्स ऑलरेडी गिवन. सो पुट एवरीथिंग इन द फॉर्मूला, यू विल गेट द आंसर. सिंपल एज दैट. ओके, सिंपल है ये फॉर्मूला, बस तुमको याद रखना है. आर आई एम is equal to mi by ma into ri, where ri is volume mixing ratio, it's a relation between mass mixing and volume mixing. Mi kya hai? Mass of particular gas, specific gas. Ma is the total mass of individual gases. Okay, now yes, csir ka question hai, tum sab log isko try karo, comment mein iska answer dalo. Okay, comment mein right now, video ko pause karo, solve this. I will give you the hint. Dekho yahan volume mixing ratio of water diya hai, so water ka molecular mass nikal loge, h2o, H2O, दो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल. यहाँ ये भी दिया हुआ है कि वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो कितना है, 0.02 वॉल्यूम मिक्सिंग रेशियो, यू नो आर आई था. यहाँ जो फॉर्मूला में आर आई है, इट इज गिवन. ए में तुम जानते हो 28.97 होता है, तो निकाल लो ना फिर. वॉट इज द मास मिक्सिंग रेशियो? एवरीथिंग इज गिवेन. इसको सॉल्व करो अभी कमेंट में, आई वॉन्ट राइट नाउ. रोको और करो. सी सेक्शन का क्वेश्चन है, डोंट अंडरस्टिमेट दिस सी सेक्शन न्यूमेरिकल, इट्स वेरी इजी. It's very easy. Okay, now we have a specific humidity. Another thing. अब देखो, it's very important. Yeah. So specific humidity के केस में क्या होता है? जैसे हम लोग अभी देख रहे थे मिक्सिंग वाले के केस में, here we have ratio of mass of water vapor by mass of dry air. अगर इसी को total air कर दे तो specific में आ जाते हैं. ड्राई को छोड़कर हम लोग वेट को भी इसमें ऐड कर रहे हैं. सो देखो, एम भी व्हाट, दिस इज अ मास ऑफ वेपर बाय मास ऑफ वेपर प्लस मास ऑफ ड्राई एयर, यानी टोटल मास. सो दिस स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इज बेसिकली अ रेशियो ऑफ मास ऑफ वाटर वेपर पर यूनिट मास ऑफ एयर. सो जब भी हम लोग पर यूनिट मास ऑफ एयर कर रहे हैं, यहाँ मास ऑफ ड्राई एयर नहीं कर रहे, इट्स अ मास ऑफ बोथ द एयर, वेदर इट इज ड्राई और वेदर इट इज वेट, डजंट मीन. दोनों को हमको ऐड करके डालना होगा. नाउ बिकॉज वाटर कंस्यूमेंट जस्ट अ फ्यू परसेंट ऑफ टोटल मास, बहुत ही कम कंस्यूमेंट्स होते हैं, हमें भी पता है 0 से 4% के बीच में वेरी करता है, इट्स वेरी वेरिएबल गैस. स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इज इक्विवेलेंट टू मिक्सिंग रेशियो फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पस. अब तुम बोलोगे कि अभी तो आप बोले कि इन अ केस ऑफ दिस मिक्सिंग रेशियो वी हैव ओनली ड्राई एयर मास, यहाँ दोनों मास है, तो प्रैक्टिकली ये इक्विवेलेंट कैसे हो सकता है? क्योंकि वाटर वेपर बहुत ही कम है ना, कंपेयर टू नाइट्रोजन, कंपेयर टू ऑक्सीजन जो कि 99% है, वाटर वेपर बहुत कम है. उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड है, आर्गन है, बहुत कम है. सो अगर ये दोनों का बीच में डिफरेंस भी होगा ना, मिक्सिंग रेशियो और दिस स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, तो वो पॉइंट के कुछ 3-4 digit बाद. सो इट्स लाइक मिक्सिंग रेशियो इज 1.0001 एंड स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इज 1.0000012. ऐसे डिफरेंस आएगा, बहुत ही माइन्यूट. सो मोर और लेस इट इज इक्वल प्रैक्टिकली. ओके, नाउ वी हैव रिलेटिव ह्यूमिडिटी. सो रिलेटिव ह्यूमिडिटी, जैसे रिलेटिव का मतलब होता है किसी चीज के रिस्पेक्ट में. तुम ऐसे सोचो कि जैसे कि सपोज कि मेरे को भूख लगी है, तो हम इसको रिलेटिव भूख के कंपैरिजन में बता रहे हैं. तो हम अभी 4 चपाती खा सकते हैं, बट हमको मिला सिर्फ 1 चपाती, तो 1 चपाती
by 4 into 100 is my relative book. खा सकते थे चार but खाए एक तो 1/4 into 100 is my relative book. वैसे ही कोई भी एयर पार्सल है उसमें एक लिमिट होता है एट पार्टिकुलर टेम्परेचर एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. टेम्परेचर को रख कर कोई भी वाटर पेपर एक सफिशियंट अमाउंट में एयर पार्सल एक सफिशियंट अमाउंट में वाटर मॉलिक्यूल्स को अपने अंदर स्टोर कर सकता है. जैसे अभी मेरे रूम में एसी चल रहा है 18 डिग्री सेल्सियस पर, तो 18 डिग्री सेल्सियस एक घंटे चल रहा है तो अभी पूरे अंदर का रूम का टेम्परेचर 18 डिग्री है सपोज. ओके, अब इस 18 डिग्री पर यहाँ के जितने भी एयर हैं वो से रख सकते हैं 100 ग्राम्स ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स अपने अंदर स्टोर इन अ वेपर स्टेट. उसके बाद अगर हम फर्दर ऐड करते जाएंगे तो वो उसको ये हैंडल कर ही नहीं पाएंगे, बेसिकली कंडेंस होने लगेगा फिर पानी. ओके, यानी 100 ग्राम तक रख सकता है, उससे ज़्यादा नहीं रख सकता है. लेकिन अभी है सपोज 50 ग्राम, तो 50/100 इज द रिलेटिव ह्यूमिडिटी ऑफ माई रूम. हो सकता था 100 ग्राम स्टोर लेकिन है अभी सिर्फ 50 ग्राम्स. सो 50/100 इंटू 100, क्योंकि इंटू 100 इसलिए कर रहे हैं क्योंकि रिलेटिव ह्यूमिडिटी को परसेंटेज में हम लोग फाइंड करते हैं. ओके, इज दिस क्लियर? सो रिलेटिव ह्यूमिडिटी इज नथिंग बट अमाउंट ऑफ वेपर करेंटली इन द पार्सल बाई टोटल अमाउंट ऑफ वेपर दैट इट कैन होल्ड एट अ पार्टिकुलर टेम्परेचर. किसी पार्टिकुलर टेम्परेचर पर कितना है और वो कितना रख सकता था, इसी के रेशियो को रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहते हैं. ओके, इज दिस क्लियर? अब यहाँ एक और डेफिनेशन है, द रिलेटिव ह्यूमिडिटी इज द रेशियो ऑफ वाटर वेपर प्रेशर. सो वेपर के कारण जो प्रेशर जनरेट होता है दैट इज कॉल्ड वाटर वेपर प्रेशर. एंड सैचुरेशन वेपर प्रेशर इज द प्रेशर जनरेटेड व्हेन वी हैव सैचुरेटेड सिचुएशन, यानी पूरी 100% जब उसमें वाटर मॉलिक्यूल्स आए तब अलग वेपर प्रेशर लगेगा, और अगर कम वाटर मॉलिक्यूल्स हैं तो कम वेपर प्रेशर लगेगा. सो इन दोनों के रेशियो को वी कॉल इट एज अ रिलेटिव ह्यूमिडिटी. ओके, इज दिस क्लियर? सो एक्चुअल वेपर प्रेशर कितना है और सैचुरेशन में कितना होता है, इंटू 100 इज योर रिलेटिव ह्यूमिडिटी. ओके, नाउ वेपर प्रेशर को थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं. वेपर प्रेशर इज डिफाइंड एज द पार्ट ऑफ टोटल एटमोस्फेरिक प्रेशर एट्रीब्यूटेड बाई वाटर वेपर कंटेंट. मतलब अभी सोचो कि एटमोस्फेरिक प्रेशर लग रहा है 180, तो ये 180 एटमोस्फेरिक प्रेशर सिर्फ वाटर वेपर के कारण नहीं लग रहा है. नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन, वाटर वेपर, वेरियस थिंग्स आर देयर, राइट? बट सिर्फ अगर वेपर के कारण कहेंगे प्रेशर लगने वाला प्रेशर को वेपर प्रेशर. सैचुरेशन वेपर प्रेशर क्या होता है? इट इज अ बैलेंस इन विच द नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स रिटर्निंग द सर्फेस इज इक्वल टू द नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स लीविंग द सर्फेस. तुम ऐसे सोचो कि सपोज यू हैव प्रेशर कुकर, ओके, वो अभी फ्लेम के ऊपर रखा हुआ है प्रेशर कुकर, ठीक है? प्रेशर कुकर के अंदर पानी डाला हुआ है. अब एक पार्टिकुलर टेम्परेचर पर उसके अंदर इतना हीट हो जाएगा कि राइट नाउ ये बॉयल करना शुरू कर देगा, एवेपोरेशन होना अंदर शुरू हो जाएगा. सो द पॉइंट एट विच द अमाउंट ऑफ वाटर वेपर विच इज टर्निंग फ्रॉम लिक्विड स्टेट टू द गैसेस स्टेट इज इक्वल टू द अमाउंट ऑफ कंडेंसेशन. मतलब देखो सरफेस पर पानी है, ठीक है, आधा भरा हुआ है प्रेशर कुकर. ये फोटो देखो, ये फोटो देखो, अभी हमारा प्रेशर ये 20 डिग्री सेल्सियस पर है, ऊपर है ड्राई एयर, जैसे प्रेशर कुकर में ऊपर हवा होता है नीचे होता है वाटर. ओके, शुरू शुरू अभी गैस पे ठीक रखे हैं, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़, ये हो गया, मतलब टेम्परेचर राइट नाउ इट इज फिक्स 20 डिग्री सेल्सियस पर ही, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ा है, नाउ इट इज नॉट 21. ओके, मतलब उसका टाइम लगेगा ना, 20 से तुरंत जंप थोड़ी कर देगा 21 पर. सपोज कि ये चला गया 20 डिग्री सेल्सियस पर एंड प्रेशर इज नाउ, धीरे धीरे देखो यहाँ देखो गैस शोज राइजिंग वेपर प्रेशर, वेपर प्रेशर बढ़ा है. क्यों वेपर प्रेशर बढ़ा है? क्योंकि नाउ देयर आर मोर मॉलिक्यूल्स इन द गैसेस स्टेट देन इन दिस थिंग गोइंग इनटू द वाटर इन कंडेंसेशन स्टेट. ये देखो एवेपोरेशन से वाटर मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो रहे हैं और यहाँ कंडेंसेशन से वापस ये पानी अंदर इंटर कर जा रहा है, क्योंकि इट्स अ क्लोज सिस्टम, राइट? इट्स अ क्लोज सिस्टम. और वेपर प्रेशर इंक्रीज हो गया क्योंकि नाउ देयर आर मोर वेपर्स, या देख रहे हो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आर मोर, सो द सेम नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स आर इवेपोरेटिंग एट द सेम टाइम, द सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आर गोइंग इनटू दिस वाटर. नाउ दिस ओवर हियर दिस इज कॉल्ड सैचुरेशन वेपर प्रेशर. सैचुरेशन वेपर प्रेशर इसको नहीं कहेंगे, इसको नहीं कहेंगे सैचुरेशन, इसलिए कह रहे हैं कि क्योंकि अब इसके आगे ये होल्ड नहीं कर सकता. अगर इसके आगे हम डालेंगे तो वो सिंपली कंडेंस कर जाएगा. जैसे रूम का हम एग्जांपल लेते हैं एसी वाला, कि ये 100 ग्राम्स ऑफ
वाटर मॉलिक्यूल्स को होल्ड कर सकता है, अगर हम 101 भी दे देंगे ना तो एक मॉलिक्यूल कन्वर्ट हो जाएगा लिक्विड वाटर में और यहाँ रूम के अंदर फिर ड्रॉपलेट्स गिरने लगेंगे। इन द सेम वे प्रेशर कुकर के अंदर हो रहा है। अब देखो हर टेम्परेचर पर सेचुरेशन वेपर प्रेशर चेंज होता है। अब जैसे कि यहाँ देखो 20 डिग्री सेल्सियस पर वी हैव 5 मॉलिक्यूल्स इन द इवेपोरेशन स्टेट एंड 5 मॉलिक्यूल्स इज गोइंग अंडर कंडेंसेशन स्टेट। ये 30 डिग्री सेल्सियस पर 6 हो गए, 7 हो गए, एक्चुअली 7 हो गए। सो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स विल चेंज विद टेम्परेचर, द सेचुरेशन वेपर प्रेशर फॉर अ सेम लिक्विड विल चेंज विद टेम्परेचर, इट विल नेवर बी द सेम। 20 डिग्री पर अलग, 30 डिग्री पर अलग, 40 डिग्री पर अलग, क्योंकि जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते हो द वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ऑफ एयर पार्सल विल इंक्रीज। ओके, तो याद रखना कि एक ठंडा एयर है और एक गर्म एयर है। गर्म एयर में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है गर्म में, क्योंकि उसके मॉलिक्यूल्स दूर होते हैं, ज़्यादा स्पेस होता है, वो वाटर को ज़्यादा स्टोर कर सकते हैं, जबकि जो ठंडा होता है वो कम स्टोर कर सकता है। ओके, सो याद रखना सेचुरेशन वेपर प्रेशर इन दिस वे विल चेंज विद टेम्परेचर। ओके, सो वेपर प्रेशर अभी हम समझ चुके हैं, दिस इज योर सेचुरेशन केस, दिस इज नॉट अ सेचुरेशन। सो नाउ वी हैव ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। ड्यू पॉइंट टेम्परेचर इज बेसिकली अ टेम्परेचर एट विच ड्यूज फॉर्म। जैसे हम लोग, तुम ऐसा सोचो जब हम कोक को डालते हैं ग्लास में उसके ऊपर ड्रॉपलेट्स फॉर्म हो जाते हैं, बट वही कोक अगर गर्म होता है तो ड्यूज का फॉर्मेशन नहीं होता। अब ये ड्यूज फॉर्म कैसे हो रहा है, आसपास का जो भी एयर है उसमें वाटर वेपर तो है बट इट्स इन गैसेस स्टेट। जैसे ही ये ठंडी चीज़ों के कांटेक्ट में आता है तो वो पानी क्या होता है बेसिकली उस पर कंडेंस कर जाता है ग्लास के ऊपर। ये अंदर का पानी नहीं है, एटमोसफियर का पानी है। सो ये वो टेम्परेचर होता है जहाँ वाटर वेपर कंडेंस होकर ड्रॉपलेट्स बनाना शुरू कर दे एंड इट ऑलवेज फॉर्म्स क्लोज टू द कूल बॉडीज। ओके, सो यहाँ हम देख सकते हैं घास के ऊपर ठंडी के दिनों में ड्यूज फॉर्म हो जाते हैं। अब ऐसा क्यों होता है ठंडे के दिनों में? बेसिकली ठंडे के दिनों में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सपोज विंटर्स है, राइट नाउ इन हियर वी हैव लॉन्गर नाइट्स। लॉन्गर नाइट्स कहने का मतलब कि दिन में जितनी गर्मी हुई है वो सारा IR के फॉर्म में रात को रिलीज हो जाएगा, सारा हीट लॉस होने लगेगा एंड धीरे धीरे जैसे जैसे रात से हम लोग सनराइज की तरफ जाएंगे टेम्परेचर फॉल डाउन करते जाएगा। एंड देयर वॉज अ टाइम जब इतना ज़्यादा टेम्परेचर नीचे गिर जाएगा कि आसपास के जो भी एयर में वाटर वेपर है वो अर्थ सरफेस के कांटेक्ट में आकर कंडेंस करना शुरू कर देंगे, मिस्ट फॉर्मेशन होने लगेगा, फॉग फॉर्मेशन होने लगेगा, ड्यूज का फॉर्मेशन होने लगेगा जो कि कॉमन है विंटर्स में हमारे यहाँ। तो ये कैसे होता है, दीज आर कॉल्ड बेसिकली रेडिएशन फॉग। ये रेडिएशन लॉस होने के कारण हो रहे हैं, रेडिएशन लॉस हो गया, रात बड़ा है रात में। और यही सिर्फ कंडीशन नहीं होना चाहिए, वी हैव क्लाउडलेस स्काई, वी हैव स्टेबल एयर, ज़्यादा विंड नहीं होना चाहिए तभी ये सब चीज़ें फॉर्म होती हैं अंडर स्टेबल कंडीशंस। ओके, सो दिस इज कॉल्ड ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। सो हाँ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, टेम्परेचर एट विच सैचुरेशन वुड अकर इज कॉल्ड ड्यू पॉइंट। इट इज ऑलवेज लेस और इक्वल टू द एक्चुअल टेम्परेचर, इट नेवर बी मोर देन एक्चुअल टेम्परेचर। इसको तुम ऐसे समझो कि जो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर है, एक्चुअल टेम्परेचर इज वाट, जिसको आप सिंपली आप मेजर कर सकते हो थर्मामीटर से, जो एक तरह से सेंसिबल हीट को आप एक्चुअल टेम्परेचर कर सकते हो। बट दिस ड्यू पॉइंट इज बेसिकली अ फेज कन्वर्जन, नो, आप एटमोसफियर के गैस को लिक्विड में कन्वर्ट कर रहे हो। ओके, सो इट विल बी आइदर इक्वल और लेस, इट नेवर बी मोर देन द एक्चुअल टेम्परेचर। ऐसा नहीं कि ड्यू सपोज कि 20 डिग्री सेल्सियस पर एटमोसफेयर में पानी लिक्विड की स्टेट में रहता है और ड्यूज फॉर्म हो रहा है 30 डिग्री पर, ऐसा नहीं हो सकता। वो 20 पर होगा या 20 से कम होगा, लेकिन 20 पे फॉर्म नहीं, 20 से ज़्यादा पे फॉर्म नहीं होगा। हायर ड्यू पॉइंट टेम्परेचर मतलब ज़्यादा मॉइस्चर, यानी ज़्यादा अमाउंट ऑफ वाटर वेपर जब भी एटमोसफेयर में ज़्यादा रहेगा तो नो डाउट हाई ड्यू पॉइंट टेम्परेचर हम लोग को रिक्वायर्ड होगा, क्योंकि फेज कन्वर्जन में उतना ही ज़्यादा हीट का लॉस होना चाहिए। ड्यूज कब फॉर्म होते हैं, जब टेम्परेचर लॉस होता है, ठीक है, जब गेन आप करते हो तो वेपोराइज होता है, जैसे सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करना है, सॉलिड आइस को, तो आप गेन करते हो हीट को, लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करना है तो और गेन करते हो, लेकिन जब रिवर्स जाते हो गैस टू लिक्विड में आ रहे हो तो आपको लॉस करना पड़ेगा। ज़्यादा ड्यू मतलब ज़्यादा लॉस, इसलिए ज़्यादा हायर ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। इज दिस क्लियर? यूजफुल टू मेजर वाटर वेपर अबंडेंस। सो ये ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से आपको ये पता चल जाएगा कि कितना एटमोसफियर में वाटर वेपर का एबंडेंस है। इवन दिस रिलेटिव ह्यूमिडिटी विल टेल यू,
ये बताता है मॉइस्चर कंटेंट। अब देखो जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी होता है ये चीज़ें टेम्परेचर के साथ वैरी करती हैं। अब एक सिंपल सा बचपन से हम लोग मम्मी लोग बोलती हैं कि दोपहर में फ्लावर्स में या पौधों में पानी नहीं देना चाहिए, क्यों? इसके पीछे साइंस ये है क्योंकि रिलेटिव ह्यूमिडिटी टेम्परेचर बढ़ने के साथ कम हो जाता है। ओके ऐसे सोचो इसको, दोपहर के टाइम में टेम्परेचर ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू शाम और सुबह, ठीक है? ज़्यादा टेम्परेचर यानी लेस रिलेटिव ह्यूमिडिटी, एटमोसफियर का रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम होगा। अब कम रिलेटिव ह्यूमिडिटी होने का मतलब सिंपल ये है कि एटमोसफियर अब ज़्यादा से ज़्यादा वाटर मॉलिक्यूल्स को होल्ड कर सकता है। कम रिलेटिव ह्यूमिडिटी का मतलब ज़्यादा होल्ड कर सकता है, यही ना? तुम ऐसा सोचो, बरसात के दिनों में रिलेटिव ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है और गर्मी के दिनों में रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम होती है, इसीलिए बरसात के दिनों में कपड़े नहीं सूखते क्योंकि ऑलरेडी एटमोसफियर के पास वाटर है, तो तुम्हारे कपड़ों में से क्यों वाटर को निकालेगा? गर्मी के दिनों में एटमोसफियर में वाटर कम है, तुम्हारे कपड़े गीले हैं तो सारा वाटर को अपनी तरफ ले लेता है क्योंकि वहाँ रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम है। यही कॉन्सेप्ट अप्लाई करो, दोपहर के टाइम में टेम्परेचर ज़्यादा यानी रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम। रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम मतलब वो भूखा है, एटमोसफियर को अब ज़्यादा पानी चाहिए, सेचूरेट नहीं है। 100% रिलेटिव ह्यूमिडिटी मतलब क्या? वो पूरी तरह से सेचूरेटेड हो गया है वाटर से, अब उससे ज़्यादा अगर पानी डालोगे तो कंडेंस करके लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी ज़्यादा होने का मतलब ये ज़्यादा से ज़्यादा पानी को होल्ड कर सकता है। वो तो पानी कहाँ से लेकर अगर दोपहर में तुम पानी पौधों में डालते हो तो वो एक तो इवेपोरेट कर जाएगा, टेम्परेचर ज़्यादा है, ज़्यादा इवेपोरेशन होगा एंड देन इट विल गो इन टू द एटमोसफियर। वही दिन में और शाम को रिलेटिव ह्यूमिडिटी एटमोसफियर का कम होता है, ठंडा होता है एटमोसफियर, तो वो तुम्हारे पौधों में से पानी नहीं निकलने देता है। ओके निकलेगा ही नहीं उतना एज कम्पेयर टू दोपहर, एंड दोपहर में देखते हो कि इवेपो ट्रांसपीरेशन होता है फ्रॉम द लीव्स ऑफ प्लांट्स, जो लीव्स ऑफ प्लांट्स होते हैं उसमें स्टोमाटा से सारा पानी निकलने लगता है दोपहर में, तो पौधे अपने पत्तों को सिकुड़ लेते हैं ताकि कम रेट ऑफ इवेपोरेशन हो। ये सब कॉमन होता है, झुक जाते हैं उनके पत्ते ऐसे झुक जाएंगे और फिर शाम को खिल जाएंगे वैसे करके। सो इट्स ऑल बिकॉज ऑफ सरफेस एरिया एंड दिस रिलेटिव ह्यूमिडिटी कॉन्सेप्ट एंड दिस ड्यू पॉइंट। ओके सो दैट्स इट फॉर द टुडे, होप यू लाइक द वीडियो। सी इस पर बहुत बड़ा लेक्चर हो सकता है बट आई थिंक इट्स क्वाइट सफिशियंट, एंड अगर तुम अभी तक देख रहे हो दैट मीन्स यू आर डेडिकेटेड टू आर सी एस आई आर एग्जाम, एंड इफ यू हैव दैट स्पिरिट सो प्लीज चेक आउट माई ऑल वीडियोज, शेयर दिस वीडियोज, लाइक इट एंड हेल्प अदर्स ऑल्सो, एंड एक बार arthaholicacademy.com चेक करो, विल रियली इंजॉय इट, एंड ऐसे बहुत से अमेजिंग कॉन्सेप्ट्स उधर हैं। ओके सो दैट्स इट फॉर द टुडे, सी यू एवरीबडी। ओके